hope you all are fine. Okay, so I am your EVS teacher back with the video of exercise sheet number 2. So our exercise sheet number 2 is the plant fairy, है ना. Lesson number 2 was plant fairy. Okay, so question number 1, choose the correct option. Okay, so number 1 is which plant did the girls touch order by the plant fairy. So plant fairy ने जब order दिया था तो girls ने कौन सा plant touch किया. Option A is mango and neem, option B mehndi and grass, option C marigold and jasmine, option D neem and mehndi. Okay, so do you remember that what girls has touched? Ammu has touched marigold plant, then Shabnam has touched jasmine plant, Michael has touched mehndi bush, and Dayaram has touched neem tree. Okay, so girls has touched option C, marigold and jasmine. Okay, second number is where was Didi sitting in the garden. अच्छा, Didi किस पर बैठे थे? On the flowers, on the grass, on a bench or on a tree. Didi तो garden में कहाँ बैठे थे? Small small plants पर बैठे थे, right? That is on the grass. Option B, on the grass. Then third number, which of the following trees has the thickest trunk? चलो, thickest means सबसे thick. Okay, neem, Ashoka, mango या banyan. Which tree has the thickest trunk? Banyan tree. Okay, option D, banyan. Then number 4 is which of the following plant is not seen in garden. Okay, which of the plant is not seen in the garden? Garden में देखने को नहीं मिलता है. Option A rose, rose तो हमेशा ही garden में होते, right? Then option B wheat, wheat means wheat की आप चपाती खाते हो ना, that. And option C mehndi and option D marigold. So wheat, have you seen wheat anytime in the garden? No na, because wheats are producing or growing in the farm, not in the garden. So option B, wheat is the answer. Number 5 is which of the following or which plant is useful as a medicine. Achha, medicine means dawa. Okay, so option में से which plant is used as a medicine, medicine तरीके use होता है. Option A marigold, option B currant, option C poppy and option D basil. So you are knowing that marigold, currant and poppy all are flowers. They are not used as a medicine, but तुलसी और उसको इंग्लिश में और एक और क्या नाम है, बेजिल. सो बेजिल इज यूज्ड एज द मेडिसिन. ओके, सो वी हैव कंप्लीटेड आवर क्वेश्चन नंबर 1. नाउ वी विल मूव टू क्वेश्चन नंबर 2. फिल इन द ब्लैंक्स. फर्स्ट नंबर इज माइकल हैज टच डैश बुश इन द गार्डन. मैम हैज बिफोर टोल्ड यू दैट अम्मू हैज टच marigold plant, then Shabnam has touched jasmine plant and Michael has touched mehndi bush. Okay, so answer is mehndi, mehndi. Okay, number 2 is trees like banyan, neem, mango are having dash trunk. Achha, trunk, for trunk ma'am has told you two things. Some trees are having thick trunk, thick means the fat one, and some trees are having thin trunk, which is thin, so patla and mota. So banyan tree, neem tree, mango tree, these trees are having thick trunk. Okay, and some trees are having thin also. Okay, the color of dash of a plant is green. अच्छा, whole plant में which part is green? See, roots are brown,
ट्रंक इज ब्राउन, ब्रांचेज आर ब्राउन, फ्लावर्स आर कलरफुल, फ्रूट्स आर डिफरेंट कलर, बट ग्रीन कलर इज ऑफ लीफ, L E A F, leaf. If there is only one leaf, we are calling it leaf, but more than leaf are there, more number of leaf are there, so that would be called leaves, L E A V E S, leaves. Leaves is a plural form of leaf. Okay, now number four is trees like Ashoka, bamboo, lemon are having dash trunk. ओके सो थिक ट्रंक तो मैम ने आपको पहले बताया राइट अभी अशोका बैम्बू लेमन और कोकोनट इन ट्रीज का ट्रंक कैसा होता है थिन वन मतलब पतला ओके थिन ट्रंक नाउ नंबर फाइव इज डिफरेंट लीव्स हैव डिफरेंट डैश डैश एंड डैश ओके मैम ने आपको जूम मीटिंग में समझाया था कि डिफरेंट डिफरेंट लीव्स हैव डिफरेंट डिफरेंट कलर्स सम आर लाइट ग्रीन सम आर डार्क ग्रीन सम आर येलो सम आर हैविंग वाइट पैचेस ऑन इट राइट एंड डिफरेंट डिफरेंट शेप्स दैट यू मस्ट बी नोइंग नीम ट्री बनियन ट्री देन मैंगो ट्री सबके लीव्स का शेप कैसा होता है डिफरेंट डिफरेंट होता है एंड मार्जिन ओके मैम ने थ्री टाइप की मार्जिन बताई थी ओके स्ट्रेट मार्जिन uneven margin and so kind of margin right so there are different color different shape and different margins in leaves of different trees okay so here we have completed question number 2 filling the blanks okay now we are moving on question number 3 ओके सो नाउ क्वेश्चन नंबर 3 राइट ट्रू और फॉल्स ओके सो मैम हैज आस्क्ड यू ऑल दिस क्वेश्चन इन द जूम मीटिंग रिमेंबर देन अगेन बट वी आर गोइंग टू एक्सप्लेन द सेम ओके सो नंबर 1 इज द चिल्ड्रन प्लेड आंबली पिपली इन द गार्डन दैट इज रॉन्ग आंसर इट इज फॉल्स बिकॉज दे वर प्लेइंग हाइड एंड सीक इन द गार्डन ओके देन सेकेंड नंबर इज द ट्रंक ऑफ अ रोज प्लांट इज थिन यस रोज का जो प्लांट होता है ना उसका जो ट्रंक होता है इट इज थिन इट इज नॉट अ थिक बिकॉज वो श्रब है वो एक ट्री नहीं है प्लांट है ठीक है सो दैट्स वाई इट इज हैविंग थिन ट्रंक सो आंसर इज ट्रू ओके नाउ नंबर 3 इज द लीव्स ऑफ द नीम आर बिटर टू टेस्ट ओके सो जो नीम ट्री होता है उसके जो लीव्स होते हैं वो बिटर यानी कड़वे होते हैं यू कैन ट्राई एट होम ओके इट इज ट्रू आंसर बिकॉज येस दैट नीम ट्री हैविंग लीव्स आर बिटर इन टेस्ट ओके नंबर 4 इज वी शुड प्लक फ्लावर्स फ्रॉम द गार्डन नाउ प्लक मीन्स तोड़ना ओके सो वॉट इट इज सेइंग वी शुड प्लक फ्लावर्स इन द गार्डन हमको गार्डन में से फ्लावर तोड़ने चाहिए ट्रू और फॉल्स फॉल्स इट इज बैड मैनर ओके यू शुड नॉट प्लक फ्लावर्स इन द गार्डन फाइन सो नंबर 4 इज कंप्लीटेड सो वी हैव कंप्लीटेड आवर क्वेश्चन नंबर 3 now question number 4 answer the following questions okay so number 1 is give the name of the plant on which didi was sitting humne pehle mcq mein padha hai right didi was sitting on the small plants right which is called grass so how we are going to answer see didi was sitting itna ma'am ne kahan se liya hai question mein se liya hai see didi was sitting दीदी वॉज सिटिंग ऑन स्मॉल प्लांट्स ओके सो दीदी वॉज सिटिंग ऑन अ स्मॉल प्लांट सी दीदी वॉज सिटिंग इतना मैम ने क्वेश्चन में से ले लिया राइट देन ऑन स्मॉल प्लांट्स कॉल्ड ग्रास दैट वी आर नोइंग सी स्मॉल प्लांट्स इन द गार्डन आर कॉल्ड ग्रास GRASS ग्रास ओके सो फर्स्ट आंसर कंप्लीटेड नाउ सेकेंड हाउ मेनी टाइप ऑफ ट्रंक्स आर देयर Which are they? So ma'am has already explained you there are two type of trunks. One is thick one and one is thin. Okay, so how we are going to write the answer? See, there are two types of trunk. One thick trunk, T-H-I-C-K, thick
ट्रंक एंड सेकेंड इज थिन thin थिन ट्रंक. सी ट्रंक स्पेलिंग इज ऑलरेडी गिवन इन द क्वेश्चन. ओके सो डोंट मिस्टेक विद द स्पेलिंग्स. यू हैव टू रिमाइंड द स्पेलिंग्स वेल. ओके सो नाउ वी आर मूविंग ऑन क्वेश्चन नंबर 3. दैट इज राइट एनी 3 नेम्स ऑफ ट्रीज विच आर हैविंग थिक ट्रंक. अभी थिक ट्रंक वाले 3 ट्रीज के नाम. ओके तो हम पहले से कैसे लिखेंगे. पहले द ट्रीज विच आर हैविंग थिक ट्रंक आर बनियन नीम एंड मैंगो. सिंपल. ओके बनियन स्पेलिंग इज BANYAN देन नीम NEEM एंड देन मैंगो MANGO. ओके सो नंबर 4 इज राइट एनी 3 नेम्स ऑफ ट्रीज विच आर हैविंग थिन ट्रंक. नाउ नॉट थिक बट थिन ट्रंक. ओके सो द ट्रीज विच आर हैविंग थिन ट्रंक आर अशोका कोकोनट एंड पपाया. सो स्पेलिंग ऑफ अशोका इज ASHOKA अशोका CONUT कोकोनट एंड PAPAYA पपाया. ओके डन. सो क्वेश्चन नंबर 4 इज ऑल्सो कंप्लीटेड. नाउ 5th वन. हु वेंट टू द गार्डन विद दीदी. कौन गया था दीदी के साथ गार्डन. सो अम्मू AMMU अम्मू शबनम SHABNAM शबनम देन दयाराम DAYARAM दयाराम एंड माइकल. माइकल स्पेलिंग इज टफ लिटल बिट. ओके सो MICHAEL माइकल वेंट टू द गार्डन विथ दीदी. ओके नेक्स्ट इज हाउ मैनी टाइप ऑफ प्लांट्स आर देयर. मैम ने पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में समझाया था. हाउ मैनी टाइप ऑफ प्लांट्स आर देयर. 5. विच आर दे. सो हाउ वी आर गोइंग टू राइट द आंसर. देयर आर 5 टाइप्स ऑफ प्लांट्स. 1. हर्ब्स विच आर सो स्मॉल. देन श्रब्स विच आर लिटल बिट बिग. देन क्रीपर्स. क्रीपर्स मीन्स लाइक वाटरमेलन प्लांट विच इज क्रीपिंग अलॉन्ग विथ ग्राउंड जो जमीन पे फैलते हैं. एंड नंबर 4 इज क्लाइंबर्स जो किसी सपोर्ट को लेकर क्लाइंब करते हुए ऊपर चढ़ते हैं. एंड नंबर 5 इज ट्रीज बिग बिग ट्रीज आइदर ऑफ थिक ट्रंक और थिन ट्रंक. सो दिस 5 टाइप्स ऑफ प्लांट्स आर देयर. ओके नाउ मूविंग ऑन नेक्स्ट क्वेश्चन. क्वेश्चन नंबर 5. क्लासीफाई द फॉलोइंग इन टू हर्ब्स बुशेज क्रेपर्स एंड ट्रीज. सो ये सारे नेम है ना उनको आपको क्लासीफाई करना है किस में. हर्ब्स सेकेंड बुशेज या तो श्रब दोनों को हम एक में लिखेंगे. थर्ड नंबर क्रीपर्स और क्लाइंबर्स बोथ वी विल राइट इन अ वन बॉक्स ओनली एंड देन ट्रीज. ओके सो मैम हैज़ डन फॉर यू दैट इज. ओके सो मैम ओरली बताएंगे. ठीक है हम इतना रखेंगे एंड देन विल सी ओरली. ओके लेमन. लेमन इज अ बुश विच इज श्रब. देन टोमेटो. टोमेटो इज अ हर्ब. जैस्मिन बुश और श्रब. बिटर गॉड. अच्छा बिटर गॉड इज अ क्रीपर और अ क्लाइंबर. देन बेरीज. ओके बेरीज का प्लांट. बेरीज सबको बहुत पसंद है ना. बेरीज इज अ श्रब. ओके बेरी प्लांट होता है वो श्रब होता है. देन मस्क मेलन इट्स अ क्रीपर और अ क्लाइंबर. अशोका ट्री. अशोका ट्री मैम ने अभी बताया ना थिन ट्रंक वाला होता है तो इट्स अ ट्री. मैंगो. मैंगो इज अगेन अ ट्री. देन बेजिल. तुलसी. अच्छा वो क्या है हर्ब है छोटू सा होता है ना तुलसी तो. देन पपाया. पपाया इज ऑल्सो अ ट्री. ओके मैम हैज़ रिटन एवरीथिंग. ओके यू कैन सी हियर. देन बनियन. बनियन इज अ थिक ट्रंक ट्री है ना बड़ा सा होता है बनियन. देन मैरीगोल्ड. मैरीगोल्ड इज अ हर्ब छोटू प्लांट होता है. ओके बॉटल गॉड. बॉटल गॉड इज अ क्रीपर और अ क्लाइंबर. अच्छा बॉटल गॉड और बिटर गॉड. बिटर गॉड मीन्स करेला. बॉटल गॉड मीन्स दूधी.
ओके ग्रैप्स, ग्रैप्स कैसा होता है, वो भी एक सपोर्ट लेके ग्रैप वाइन होती है ना, वो क्लाइंब करती है, सो इट्स अ क्लाइंबर। देन ग्राम, अच्छा ग्राम मीन्स चना होता है, चना खाते हैं ना हम, हाँ, सो ग्राम इज अ हर्ब, छोटू प्लांट होता है। नाउ कोकोनट, सो कोकोनट इज अ ट्री, है ना, बिग ट्री। देन वाटरमेलन, वाटरमेलन इज अ क्रीपर। एलोवेरा, एलोवेरा इज अ हर्ब, ओके। देन मेहंदी, मेहंदी कैसा होता है, इतना छोटू होता है नहीं, मेहंदी बुश होता है, श्रब होता है, थोड़ा बिग होता है। रोज, ओके रोज का है, मैम ढूंढ रहे, चलो रोज इज अ श्रब और बुश, इट इज ऑफ ऑल्सो एटलीस्ट 6 to 10 meter बिग, ओके। सो दिस आर द क्लासिफिकेशन, सो यू हैव टू राइट होल एक्सरसाइज शीट वन टाइम इन अ नोटबुक, ओके, डोंट फॉरगेट टू राइट, दिस इज फॉर योर राइटिंग प्रैक्टिस, ओके। इफ यू आर गोइंग टू राइट क्वेश्चन एंड आंसर बोथ इन अ नोटबुक, यू विल कम टू नोट दैट विच क्वेश्चन आर हैविंग विच आंसर। अगर आप क्वेश्चन लिखोगे तो आपको पता चलेगा कि इस क्वेश्चन का आंसर ये आता है, ओके। सो वी ऑल आर गोइंग टू राइट वन टाइम द होल एक्सरसाइज शीट इन अ नोटबुक, अंडरस्टूड ऑल, टिल देन वी विल मीट इन नेक्स्ट वीडियो, फाइन, बाय एवरीवन।